प्रणाम देवी और सज्जनों। आज मैं एक गहन विषय लेकर आई हूँ जो हमारे खुद पर ही बीतता है। हम इस पृथ्वी पर जन्म क्यों लेते हैं, इस बारे में मैं थोड़ा चर्चा करना चाहती हूँ। हमने जो जन्म लिया है वो अपेक्षा पूर्ति के लिए नहीं है। हमारी दूसरों से अपेक्षा रहती है। ऐसा नहीं है कि हमसे भी अपेक्षा होती है। वह पूरी हमारी अपेक्षा पूरी नहीं होती है तो सिर्फ हमें जलाने वाली व्यथा ही मिलती है। यह जन्म, जान लीजिए, यह जन्म अपेक्षा पूर्ति के लिए नहीं है। यह जन्म परत फेड़ के लिए है। जन्म मरण के फेरे से चुकाने के लिए है। हमने पहले जन्म में जो कर्म किया है वो कभी ना कभी किसी न किसी जन्म में, या हमारे 5वें जन्म में, 10वां जन्म रहने दो, या 700-800वां जन्म रहने दो, मगर हमारा जो कर्म हमने किए हैं उसको हमें भोगना ही पड़ेगा। फिर वो किस जन्म में आएगा ये हम बता नहीं सकते। घमंड, अहंकार, उद्दंडता, कठोरता, निर्दयता, इन सबका जन्म अज्ञान से होता है। ज्ञान मतलब सिर्फ शब्दों से साकार होने वाला नहीं, बल्कि विचार करना, उस पर कार्य करना और आपने सद्विवेक बुद्धि का उपयोग करना है। आपने जीवन में जो कुछ भी होता है उसके लिए हम खुद जिम्मेदार होते हैं। समझ लीजिए, हमारे जीवन में जो कुछ भी घटता है, हम जो कुछ भी कर्म करते हैं उसके लिए हम खुद ही जिम्मेदार होते हैं। हम हमारे कर्मों की जिम्मेदारी दूसरों के ऊपर डाल नहीं सकते। इसके लिए हमें ज्ञान होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। जीवन में हमें जिन लोगों के कारण दुख होता है उनका, सच कहूँ तो हमें उनका आभार व्यक्त करना चाहिए, क्योंकि उन्हीं लोगों से हमें कैसे रहना है और कैसे अपनी जिंदगी बिताना है ये सीखने को मिलता है। सुंदर विचारों के लोग अंधेरे में चमकने वाले जुगनू जैसे होते हैं। विचारों को तेज से भीड़ में से उठाकर देखते हैं। रोज की आदतों में थोड़ा बदलाव किया तो व्यक्ति बदलता है, और व्यक्ति बदल गया तो भविष्य ही बदलता है। यह 100% खरा है। जब व्यक्ति बदलता है तो भविष्य भी बदलता है। जिन चीज़ों का उदय है उनका अंत भी निश्चित है। फिर वह निराश हो, दुख हो, पराभव हो, बस हमें कर्मों का मार्गक्रमण नहीं छोड़ना चाहिए। आगे इतना ही कहूँगी। अनजाने अनोखे कहते कहते अचानक एक दूसरे की आदत हो जाना, इसे मैत्री कहते हैं। आनंदी रहो, समाधानी रहो। जय श्री राम। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। धन्यवाद। श्री स्वामी समर्थ। जय जय स्वामी समर्थ।